नीमच में आर्टियो की कारेशली के विरोध में आटो रिक्षा चालुकों ने प्रदर्शन और शेहर में आटो रिक्षा रैली निकाल कर कलेक्टर के नाम ग्यापन भी सौपा। आरोप है कि पिछले दो महा से शहर में आर्टियो विभाग आटो चालुकों को परिशान कर रहा है दस्तवेजों की जांच के नाम पर आटो रिक्षा जब्त किये जा रहे हैं अब तक करीब 100 आटो रिक्षा पकड़े गए हैं जिन पर 10 से 20 हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया है जुर्माना राशी भरने के बाद भी कागज बनवाने के नाम पर आटियो विभाग द्वारा लगभग प्रतेक आटो चालुक से 20 जार रुपए की राशी वसूली जा रही है ऐसे में आर्थिक रूप से कमजोर आटो चालुकों को भारे दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है कई आटो चालुक तो अब तक अपने आटो तक नहीं छोड़ा पाए हैं इसके अलावा कारवाई की डर से अनेक आटो रिक्षा चालुकों ने आटो का संचालन बंद कर दिया है जिसके कारण उनके समक्ष रोजगार का संकट खड़ा हो गया है परिशान आटो रिक्षा चालुक पूर्व में भी प्रशासन से राहत देने की मांग कर चुके हैं पर कोई राहत नहीं मिले जिस पर कॉंग्रेस नेता तरुन बाहेती के नित्रत्व में आटो रिक्षा चालुक फवारा चौक पर एकत्रत हुए आटो नीमच की कारेशाली को लेकर आटो रैली निकाली गए आटो रैली में कॉंग्रेस नेता तरुन बाहेती ने खुद आटो चलाया और आटो रिक्षा रैली का नेत्रत्व किया टाइम एट मध्रदेश के लिए नीमच से मनोज मीडा की रिपोर्ट नीमच में आटीओ की कारेशाली के विरोध में आटो रिक्षा चालोकों दर्श से 20 हजार रुपए का जुरबाना लगया गया आए जुर्माना राशी भरने के बाद भी कागज बनवाने के नाम पर आटियो विभाग द्वारा लगभग प्रतेक आटो चालक से 20,000 रुपे की राशी वसूली जा रही है ऐसे में आर्थिक रूप से कमजोर आटो चालकों को भारे दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है कई आटो चालक तो अब तक अपने आटो तक नहीं चुड़ा पाए हैं इसके अलावा कारवाई की डर से अनेक आटो रिक्षा चालकों ने आटो का संचालन बंद कर दिया है जिसके कारण उनके समक्ष रोजगार का संकट खड़ा हो गया है परिशान आटो रिक्षा चालक पूर्व में भी प्रशासन से राहत देने की मांग कर चुके हैं पर कोई राहत नहीं मिले जिस पर कॉंग्रेस नेता तरुन बाहेती के नित्रत्व में आटो रिक्षा चालक फवारा चौक पर एकत्रत हुए आर्टियो नीमच की कारेश रैली को लेकर आटो रैली निकाली गए आटो रैली में कॉंग्रेस नेता तरुन बाहेती ने खुद आटो चलाया और आटो रिक्षा रैली का नेत्रत्व किया टाइम एट मद्रदेश के लिए नीमच से मनोज मीडा की रिपोर्ट आर्टियों के लिका मेंस्का